एक सेलेरियो ऑटो ट्रांसमिशन गाड़ी नहीं है, ये मैनुअल गाड़ी है जिसमें क्लच, ब्रेक, एक्सीलेटर तीनों चीज़ आती है। जो बंदा दोनों पैर से प्रॉब्लम है जिसके, वो गाड़ी के लिए हिसाब से बनाई हुई है ये गाड़ी, जिसमें क्लच, ब्रेक और एक्सीलेटर तीनों चीज़ इसमें हाथ में दी हुई है। और जो कंपनी का सिस्टम है वो भी ऐसी चीज़ है, इसको जो नॉर्मल बंदा है जो वो भी चला सकता है। इसमें क्लच, ब्रेक, एक्सीलेटर तीनों चीज़ें कंपनी की है, उसको डिस्टर्ब नहीं किया है। अब मैं आपको दोनों पैर मेरे फोल्ड करके और मैं आपको ये दिखाना चाह रहा हूँ कि बिना पैर की गाड़ी कैसे चलाई जाती है। ये देखिए, सबसे पहले गाड़ी को क्लच दबाना होता है। क्लच दबाने के बाद गियर लगाया अपन ने, और गियर लगाने के बाद धीरे धीरे अपन को क्लच छोड़ना है। जैसे क्लच छोड़ेंगे तो वो गाड़ी चलने लग गई है। अब अपने को उसके बाद में एक्सीलेटर की आवश्यकता होती है। अब ये एक्सीलेटर मैं नीचे की तरफ कर रहा हूँ, ये एक्सीलेटर हो रहा है, गाड़ी चल रही है। इसमें मैं पैर कहीं पे कोई तरह से आप नीचे देख सकते हैं, मैं पैर यूज़ नहीं कर रहा हूँ, ये हाथ से चल रहा है सारा। ये कार चल रही है और जैसे अपनों को स्पीड बढ़ानी है उस हिसाब से और स्पीड बढ़ सकती है। अब जब अपन को गियर चेंज करना है तो अपन फिर से क्लच दबाएंगे और ये गियर चेंज करेंगे और ये वापस सेकंड गियर लगाया मैंने, अब सेकंड में चल। ये देखिए, इस तरह से इसमें पैर का कोई काम नहीं है। ये मैं आपको रोड पे चला के दिखाऊँ, हाईवे पे किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है, 1% नॉर्मल इजीली ड्राइविंग है। आप देख रहे हैं कि गाड़ी रोड पे चल रही है, एक्सीलेटर छोड़ा क्लच से, अब थर्ड गियर लगा। एक उंगली से अपन ब्रेक लगा सकते हैं, इतना कम कर दें। जैसे मुझे ब्रेक लगाना है, बढ़ानी है उसी हिसाब से। क्लच तो अब जब यूज करना है मुझे, जब गियर चेंज करना है, जैसे मुझे मान लो गियर डाउन करना है, थर्ड गियर में लाना वापस से। ट्रैफिक में कैसे भी आप देख रहे हैं कि मैं आराम से इजीली चला रहा हूँ, कोई किसी तरह का कोई डिस्ट्रेक्शन नहीं है। सिस्टम हाथ में होने के बावजूद भी देखो मैं एकदम इतना कंफर्ट, मुझे कोई किसी चीज़ को पकड़ने की आवश्यकता नहीं है। आप अगर ड्राइविंग करते हुए लीवर को इस हाथ से पकड़ के हाथ आपका फ्री कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपका कॉल है, आपको फ़ोन उठाना है तो फ़ोन उठा के बात भी कर सकते हैं, एक हाथ से आप ड्राइव कर रहे हो। और जैसे मैंने एक हाथ से आप चलता है, अब इसमें मैंने स्टीयरिंग भी कवर कर रहा हूँ और एक्सीलेटर भी यूज़ कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं। मुझे अगर ब्रेक की आवश्यकता हो तो मैं ब्रेक भी यूज़ कर सकता हूँ, स्टीयरिंग को बिना छोड़े। ये इसमें खूबी वाली बात है कि देखिए बहुत इजी सिस्टम है और बिना एक हाथ से, जैसे एक हाथ से ड्राइव कर रहा हूँ मैं, आप देखिए। अब जैसे मुझे यहाँ से यू टर्न लेना है,